पहले एक ब्रेकिंग न्यूज आपको बताते हैं। चूरू से दर्दनाक खबर है, दिल तोड़ देने वाली बड़ी खबर है। कफ सिरप से 6 साल के अनस की मौत हो गई है और इस मामले में बड़ा अपडेट सामने आया। जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग की टीम पहुंच चुकी है। टीम ने परिजनों से घटना की जानकारी ली। जांच के लिए अब एक कमेटी भी गठित की गई है। ये जानकारी मिल रही है, यानी कि कमेटी गठित करने का बात कही गई है, आश्वासन दिया गया है। हालांकि इस वक्त स्वास्थ्य विभाग की टीम मौके पर पहुंच चुकी है। परिजनों से पूरी घटना की जानकारी ली जा रही है। स्वास्थ्य विभाग अब अलर्ट हो गया है। अनस की मौत के बाद कफ सिरप से 6 साल के अनस की मौत हो गई थी। अपने दर्शकों को बता दें कि चूरू में हॉस्पिटल में ये बच्चा भर्ती था, उसके बाद उसे जयपुर रेफर किया गया था और उसके प्रिस्क्रिप्शन में यही विवादित कफ सिरप का जिक्र किया गया था।